अगर कभी आपको ये पक्षी घायल हालत में दिखे तो उसकी मदद कभी मत करना। दरअसल ये किल डियर पक्षी है जिन्हें आप पागल बनाने वाली पक्षी भी कह सकते हो, क्योंकि वो जरा भी घायल नहीं होती। वो अपनी मशहूर टूटी हुई पंख वाली एक्टिंग कर रही होती है, लेकिन जैसे ही आप उसके पास जाओगे वो थोड़ी दूर उड़कर चली जाएगी, फिर और पास जाओगे तो वो और भी दूर चली जाएगी। और ये सिलसिला तब तक चलता रहेगा जब तक आप उसके पीछे दौड़ने ना लगो। और ये ऐसा किसी को परेशान करने के लिए नहीं करती, बल्कि इस एक्टिंग के जरिए वो शिकारी को अपने घोंसले और बच्चों से दूर ले जाती है ताकि उसके बच्चे सेफ रहें।